तालाब के किनारे एक पुराना सा गांव था। शांत, हरियाली से घिरा हुआ। वहीं एक कच्चे रास्ते के दोनों ओर दो घर बने थे। एक घर में रहती थी गंगा और दूसरे में रेवा। दोनों एक ही हवेली की बहुएं थी। कभी एक ही आंगन साझा किया करती थी। अब दीवार के इस पार और उस पार बसती थी। गांव वालों को बस इतना मालूम था कि दोनों बहुएं आपस में बात नहीं करती। कोई नहीं जानता था कि क्यों। गंगा की आंखों में हरदम एक थकान झलकती थी। उम्र की नहीं, किसी अधूरे रिश्ते की। वो सुबह सुबह तालाब पर जाती, पूजा का कलश भरती और लौट आती। उधर रेवा के आंगन में हर सुबह बच्चों की हंसी गूंजती थी, लेकिन उसकी हंसी कभी पूरे मन से नहीं निकलती थी। जैसे कुछ अंदर ही अंदर चुपचाप टूट रहा हो। यह सब कुछ 5 साल पहले ही शुरू हुआ था, जब हवेली के दो बेटों को शहर में नौकरी मिल गई थी। गंगा का पति राघव और रेवा का पति मोहित दोनों ही कुछ नया करना चाहते थे। एक रात दोनों शहर के लिए रवाना हुए, लेकिन लौटकर सिर्फ मोहित आया। राघव एक सड़क हादसे में चल बसा। गंगा ने उस दिन से खुद को तालाब के किनारे एक धुंधली तस्वीर बना दिया था। वहीं तालाब जहां राघव उसे हर संध्या मिलने बुलाया करता था। पर तब से किसी ने गंगा को रेवा के घर के पास भी नहीं देखा। लोगों ने कहानियां बनाई। रेवा ने राघव के जाने के बाद गंगा से नाता तोड़ लिया। गंगा ने उसे माफ नहीं किया, लेकिन सच्चाई कोई नहीं जानता था। दरअसल रेवा हर रात खिड़की के पीछे से गंगा को देखती थी, रोते हुए। चाहती थी पास जाना, पर हिम्मत नहीं जुटा पाती थी। वो खुद को दोष देती थी, काश उस रात मैंने मोहित को अकेले भेजने से रोका होता। और गंगा, वो भी चाहती थी रेवा को गले लगाना। वो जानती थी कि दोष किसी का नहीं था, लेकिन राघव की कमी ने उसके मन को पत्थर बना दिया था और शब्द गले में ही अटक गए थे। फिर एक दिन गांव में बाढ़ की चेतावनी दी गई। तालाब का पानी खतरे के निशान तक पहुंच गया था। सभी घर खाली कराए जा रहे थे। गंगा अपने आंगन में बैठी थी, ना जाने किस इंतजार में। तभी रेवा आई। कोई शब्द नहीं कहे, बस गंगा के पास आके बैठ गई। गंगा ने पहली बार उसकी ओर देखा। नजरें मिली, आंखें भर आईं। रेवा ने कांपते हुए हाथों से उसका हाथ थामा और कहा, मैंने तुम्हें बहुत याद किया दीदी। गंगा की आंखों से वर्षों से दबे आंसू बह निकले। उसने रेवा को गले लगाया, उसे एक अधूरी प्रार्थना पूरी हो गई हो। बाढ़ के बाद जब गांव फिर से बसा, तालाब के किनारे वही दो घर थे। फर्क बस इतना था, अब उनके बीच फासले खत्म हो गए थे।